ला चाचा उठाओ बाल्टिया। खींचो उस्ताद, जल्दी काढ़ो है। उठाओ उस्ताद। अरे देख फसाई के बाऊ इतना जल्दी हमरे लगा थी। अरे खसिया नहीं रुका था। नहीं रुका था, पता नहीं कौन खांसी हो तू दवाई लेने। अरे वहीं कहाँ गए बाऊ? अब्बा तो गिरे रहे। अरे यार तो कौन खांसी में 3-4 दिन से सही नहीं हुआ था। और क्या लावे थे बताओ। अरे अगेन जल्दी आओ। अरे दादा, अरे उतार, वहीं कहाँ फंस गए बाऊ? उतार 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 उतार। अरे उस्ताद पूरी तरह फंस गए। अरे उतर बहुत और कमन खांसी हुआ है। अरे उस्ताद दब गया बीचों बीच। अरे तब उतरना काहे लगा है? चल यहाँ नहीं उस्ताद। अरे वहीं कहाँ चला गया बाऊ? रुक जा, वहीं रहे। पकड़ो। उतर उतर। कहाँ गए बाऊ? अरे हम ऊपरा बलाए अपना नीचे भागी गए। अरे कहाँ गए? वहीं चले गए यार। उतर बाऊ, उतर ही। खतरा बाहर घुसर जाइए अब्बा। अच्छा तो तू कैसे उतर बे? अरे दादा, उतर उतर, हाँ उतर उतर। छोड़। अरे बाप हो। हो गाड़ी में चटाई गई। चलो चलो तुम यार, हम ये बाहर मत छोड़ी आई। कहाँ गए हो चाचा? चाचा चाचा ओ! अरे गए नीचे वहाँ कहाँ कर रखो यार तू? अरे बाप हो। अरे वहीं कहाँ चबता हो? छोड़ो यार, छोड़ो। अरे माफ कर चाची, माफ कर दो, माफ कर दो चाची। चलो यार तू।